ओके गाइज, तो आज हमारे पास है एक्सपल्स 204V और इसका स्टॉक एग्जॉस्ट जो है उसका हम साउंड चेक करने वाले हैं। तो आओ गाइज देखते हैं। हो गया। चेक आउट दिस एग्जॉस्ट साउंड गाइज। तो ऐसे और भी वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। ऐसे और भी मिनी ब्लॉग्स आते रहेंगे जिसमें आपको राइडिंग से रिलेटेड जानकारियाँ मिलती रहेगी। बाय।